आज हम लोग आपके लिए पनीर की भुर्जी बना रहे हैं। नमक, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची, भुना हुआ बेसन बेसन, भी जाएगा। हाँ, अभी डालना है हमको तेल। जीरा डाल सकते हैं ना? अदरक। हाँ, हरी मिर्ची भी डाल दो। उसके बाद प्याज डाल सकते हैं ना सर? प्याज इसको भूनो। अभी टमाटर डालेंगे। अभी हम डालेंगे ये दही जो हमने बनाया है। इसको इसको मैश ऐसा करके क्रश डालना है। करना है। हाँ, पनीर ज्यादा खाने से मोटे होते ऊपर से थोड़ा सा कसूरी मेथी धनिया और हरा। धनिया। वो नरम हो जाएगा, थोड़ा देर ढक दीजिए ना। चलो, हो गया। तैयार हो गया। पनीर भुर्जी ट्राई करो ना। टेस्ट में वैसे तो बहुत अच्छा है।